अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि खैरियत से होंगे। तो आज के वीडियो का हमारा टॉपिक है बेस्ट रिंगटोन्स ऐप। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले हमें प्ले स्टोर पे जाना है। तो वहाँ पे एक ऐप का नेम है ज़ेज रिंगटोन्स एंड वॉलपेपर्स। तो इस ऐप में बहुत ही अच्छे फुल एच डी वॉलपेपर्स हैं और रिंगटोन्स भी अवेलेबल हैं, जो मतलब कि हम यूज़ कर सकते हैं। पबजी की तमाम गन्स के रिंगटोन्स अवेलेबल हैं इसमें, और नोटिफिकेशन साउंड्स भी हैं, वॉलपेपर्स भी हैं सारे के सारे। तो आपको दिखा देते हैं। Hard to breathe. अरे यार, एक और मैसेज। WhatsApp. इसी तरह के और भी रिंगटोन्स अवेलेबल हैं, और नोटिफिकेशन साउंड्स भी हैं, वॉलपेपर्स भी हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को।